أعوذ من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال السجاد عليه السلام: فزلنا بست. صلى الله عليه وسلم. ملك الكائنات بركة زهرة سلام الله عليها مريضوں کو صحت حملہ عطا فرمائے، ہمارے حاضرین قبول و مقبول فرمائے. دور فتن میں آزادارانِ مظلوم کربلا کی حفاظت فرمائے. مالک کائنات سرکار حجت امام زمان علیہ السلام کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما، امام زمان علیہ السلام کے ابان انصار و شمار فرما. سبھی مل کے بلند آواز سے سلام پڑھ دیجیے. معذرت، آپ کو انتظار کرنا پڑے، ظاہر ہے کہ کچھ ایسے مسائل ہیں جو انتہائی عالمی سطح کے قومی نوعیت کے ہوتے ہیں، جس کے لیے وقت قربان کرنا پڑتا ہے. کچھ ترجیحات ہیں وہ مجبور کرتی ہیں کہ ہم اپنوں کو تو تکلیف پہنچا لیں تو کوئی حد نہیں ہے، ہم سے معافی مانگ لیں گے، لیکن مہمانوں کی عزت اور جس موضوع کے لیے وہ تشریف لائے تھے وہ ایسا موضوع تھا کہ جس پر جب تک کوئی ایمان نہ لائے مسلمان ہے نہیں ہو سکتا. تو اس وقت آپ دیکھ رہی ہیں کہ ملکی حالات لمحہ بہ لمحہ کس طرف جا رہی ہے. دشمن پہلے بھی شیعہ سنی فساد کرواتا رہا ہے، لیکن دشمن سامنے نہیں آیا، چھپ کے وار کرتا رہا ہے. اس وقت صورت حال یہ ہے کہ دشمن روپ بدل بدل کے بالکل سامنے آ چکا ہے، اور اس وقت کوشش یہ ہے کہ وہ طبقات جو کسی حد تک نظریاتی طور پر، فکری طور پر مذہب محمد و اہل بیت محمد علیہ السلام پر، شیعہ نے محمد آل محمد علیہ السلام کے ساتھ ہم فکر ہیں، ان کی سوچ میں شامل ہیں، ان کو ہمارے سامنے کھڑا کر دیا جائے، تاکہ جو گروہ جس سے ہر بسا اوقات ہم فکر ہونے کی وجہ سے بڑے بڑے دشمنوں کو شکست دیتے رہے ہیں، اب اس وقت ان کو ہمارے سامنے کھڑا کیا. تو اس وقت ہمیں بیدار رہنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اس وقت پوری توانائیاں صرف ہو رہی ہیں پاکستان میں شیعہ سنی فساد کی. میں ہر روز کہہ رہا ہوں، بار بار کہہ رہا ہوں، بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں، قرآن کا حکم ہے ذکر فإن ذکر من المؤمنین، بار بار یاد دلاؤ، بار بار یاد دلاؤ. بار بار کی یاد دہانی جو ہے اس ایبان ایمان کو فائدہ پہنچاتی ہے. آج ہی میں نے اپنے بچوں سے یہی باتیں کہیں کہ سوشل میڈیا اس وقت بہت بڑا فتنہ ہے، اس پہ زہریلا مواد جو ہے وہ ڈالا جاتا ہے، ڈالنے والا بھی خود ہوتا ہے، اس کو پسند کرنے والا بھی خود ہی ہوتا ہے، اس کا جواب دے کے لڑانے والا وہی ایک ہی بندہ ہوتا ہے. نام تبدیل ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن مقصد یہ ہے کہ ان کو آپس میں لڑا دیا جائے. اور ہم دیکھتے ہیں واہ واہ کتنا بڑا شیعہ والا ہی، ٹکر ٹک اس کو سینڈ بھی کر دیتے ہیں، اس کو شیئر بھی کر دیتے ہیں، اس کو یس بھی کر دیتے ہیں، قبول کر لیتے ہیں. روہتک سائبر قانون جو ہے وہ اس وقت تمام چوہے چاقو تیز کر کے بیٹھا ہے. تمہارے ایک ایک ٹیلی فون کو پاچ کیا جا رہا ہے، تمہارے ایک ایک میسج کو چیک کیا جا رہا ہے. اور اس کے لیے میں بار بار متوجہ کر رہا ہوں کہ اس وقت مثبت کوئی اچھا پیار محبت بہادر جگہ اندر کا پیغام دے سکتے ہو یا اس کو آگے پھیلا سکتے ہو تو ضرور، لیکن جہاں ذرا سا بھی فتنے کی بدلو آئے اس کو مت چھیڑو، ڈیلیٹ کر دو، اس کو بالکل شیئر نہ کرو، بالکل اس کو لائک نہ کرو وغیرہ، نہ قانون بھی آپ کو گرفت میں لے گا اور نقصان جو ہے وہ الگ سے. سب سے پہلے مسئلہ جناب زہرا سلام اللہ کی توہین کا گھڑا گیا. بدبخت کو سبھی جانتے ہیں، اس نے سوچا تھا کہ شیعوں کے کھاتے میں ڈال کے بن جاؤں گا، ہیرو بن جاؤں گا، لیکن یہ نہیں جانتا تھا کہ مخدومہ کائنات کی توہین
पूरे इस्लाम की तौहीन है, पूरे आलम इस्लाम की तौहीन है, रसूल खातम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन है। उसे ये तवक्को नहीं थी कि मेरा अहले सुन्नत तबका जो है वो भी मेरे खिलाफ खड़ा हो जाएगा। उसने बड़ी कोशिश की कि इसको शिया सुन्नी मसला बना के दफन कर दिया जाए, लेकिन हम दिन रात इस बात पर लगे हुए हैं कि हम इसको शिया सुन्नी मसला ना बनने दें। पूरे आलम इस्लाम का ये मसला है और आलम इस्लाम का मसला है, और तमाम मसाले और मकातिब को हम साथ लेके चलें ताकि दुश्मन की साजिश नाकाम हो, को इसको शिया सुन्नी मसला बना के हमें लड़ा दें। यही वजह कल उसका केस था, उसमें पहले सुन्नत वो कलारी पेश हुई, बहुत अच्छा तासुर हुआ कि सिर्फ शियों का ये मामला नहीं है, सुन्नी भी खड़े, बल्कि और ये हकीकत है इस मामले को इतना शियों ने नहीं टैम दिया जितना अहले सुन्नत ने इस मसले को आगे बढ़ाया। बेशक एफआईआर शियों की तरफ से हुई है, लेकिन उस मामले को अगर दुनिया के सामने जिस अंदाज में अहले सुन्नत ने पेश किया, शिया नहीं पेश कर सके। और अभी कल हमारे साथियों ने कहा कि हमें अगर आइंदा पेशी पे अहले हदीस भी हमारे साथ खड़े हो और बेहतर रहे, तो मैंने अहले हदीस दोस्तों को भी तैयार कर लिया कि ठीक है जनाब, बिल्कुल सही अला कह रहा था आपकी, नहीं हम सब मुसलमानों की, हम बिल्कुल आपके शाना बशाना खड़े होंगे। तो अभी भी हमारे सुन्नत दोस्त थे, पीर है, इनके मदरसे का होता विलम था ये जलाली बदबा, तो ये उस्ताद उसके थे, इन्होंने उसको मदरसे का टाइटल भी छीना, उससे सुन्नियत का टाइटल भी छीना, उसको गुस्ताखे ज़हरा भी करार दिया। परसों गवर्नर की मीटिंग में भी ये सब सबसे पहले मुश्तिल हुए और उसने सबकी ऐसी वैसी कर दी कि सैयदा के केस के मामले में तुम खामोशी इख्तियार कर रहे हो। वो इसलिए इस किस्म के साथियों को साथ लेके चलना, मामला चलना, कहने लगे क्यों ना हम एक मिल के पैनल बनाएं जिसमें शिया सुन्नी बरेली देवबंदी सारे इकट्ठे हों, ताकि कोई ये ना कहे इसको पूरी कोशिश की गई शिया सुन्नी का मसला बनाया था। वैसे आदमी सतह में पीछे बहुत सी ताकतें खड़ी, किसका नाम हो किसका नाम ना हो, तो हमारी कोशिश मैंने कहा ठीक है इदारा हाजिर है, अभियान कॉन्फ्रेंस करना चाहें, जलसा करना चाहें, मैं इस बार हम आपके साथ खड़े हैं, सैयदा के लिए सब कुछ कुर्बान है। इसलिए इस किस्म के मसाइल का हमें सामना रहता है, दुश्मन मुसलसल हम पे अटैक कर रहा है, एक लम्हा भी जाया नहीं हमने दे रहा, हमें जागने की जरूरत है। और फिर मैं आपको ये तंजन नहीं कह रहा, शायद पाकिस्तान के जो जाकिरीन खुतबा है उनका मई वकील मनता हूँ, मेरे साथी मुझसे नाराज भी होते हैं, फला फासिक फादर है, फला बेदीन है, फला मुशरिक है, फला ये है, तो मैं यही कहता हूँ कि हम शरीयत मुस्लिमीन के मानने वाले हैं, इनको घर बैठ के समझा लेंगे दुश्मन के साथ, लेकिन जो खुलम खुलम मुशरिक हो जाए उससे हमारा क्या वास्ता है। मजहब शिया तो तौहीद में अहले हदीस अपने आपको बड़ा कहते हैं, बड़े मुवाहिद हैं। हमारे एक दोस्त थे बुजुर्ग थे रशीद नबी साहब, उनकी मौत हो गई, मुफ्ती मोहम्मद रशीद साहब, तो तंजो मजा भी चलती थी, तो मैंने फिर एक दिन को नहजुल बलागा भेज कि ये पढ़ो। जब पढ़ी तो मुल्ला मुझे 40 साल से बुखारी शरीफ पढ़ाई थी, पंजाबी बात करते हो उस अल्लामा हुसैन अकबर यार असं एवं भाभी बने फिरते हैं, जिनी तौहीद शिया थी असं सोच ही नहीं सकते, असं एवं समझा कि शिया पत नहीं किया थी की नहीं, मैंने कोई तफसीर भी दो शिया, मैंने शिया को तफसीर दी, तफसीर नमूना की मैंने जल्द भेज दिया, ये बहुत इल्मी तफसीर है, मैं कि यार ये तो आवाम के लिए लिखी गई है, साता है इल्मी किताबें तुम्हारी अलग से पढ़ी। तो बात ये है कि हमें इनको क्रिएट करना है, अपने दोस्तों को सुना, आज कहाँ गए, बार बार अभी भी टेलीफोन पे टेलीफोन आ रहे हैं आपके साथ खुतबा बाजी के, जी हमें इजाजत है कि हम मजसे पढ़ें, हमें बताएं कि माहौल कैसा है, हम मजसे फला पढ़नी है, अशरा पढ़ना है, पढ़ेंगे ना पढ़े, अभी भी टेलीफोन आ रहे थे जी। अब ये हाल है हमारे उन हजारों लाखों रुपए लेने वाले खुतबा का, कि छुपे बैठे पत्नी कोई किधर है, टेलीफोन बंद है, कोई मतलब अजीब मामला थे। अब एक एक बंदा पूछ रहा है अकबर हमें ओके करे तो हम बाहर जाएंगे, तब जाके महिला शुरू करेंगे, ये हालत है। अगर ऐसी तुम्हारी जरूरत है, ये हालत है, सिर्फ जमाने कंट्रोल करके बोला करो जी, क्या मैं नहीं बोलता, बस दुश्मनों में बैठ के बोलता हूँ, उनके अपने सामने आंखों में आंखें डाल करके बोलता हूँ, लेकिन बचा दिल हूँ मिल्लती है या अहसन। कुरान ने हमें लड़ने का सबक सिखाया, लड़ना कैसे, मुजादल हो तो भी अच्छे अंदाज जी, किसी की इज्जत। और फिर देखो हमें इख्तलाफ है, किसके खिलाफ नहीं है, लेकिन कहाँ है सीरत नबवी,
किया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाते हैं, अकरमु करीमा कुल्ला कौम, किसी भी कौम का सरबराह आ जाए, वो मुशरिक है, वो काफिर है, वो हिंदू है, वो सिख है, वो यहूदी है, वो ईसाई है, मुसलमानों के फिरकों का है, उसका एहतराम करो। क्यों? इसलिए कि उसकी कौम का एक बहुत बड़ा तबका उसकी इज्जत करता है। जी जब इतनी मखलूक खुदा इज्जत करती है, तुम इज्जत तकरीब से पेश आओ, इसमें तुम्हारी बड़ाई है, उसकी नहीं। जी हम गालियां शुरू कर दे, बदकलामी शुरू कर दे, उसका कुछ नहीं बिगाड़ा, हमारा अंदर जो था वो सब नया आता है। तो इसलिए मैं यही अर्ज कर रहा हूँ बार बार कि अखलाक मोहम्मदिया क्यों पढ़ो, सीरत मोहम्मद आले मोहम्मद को भी पढ़ो। कल भी मैंने मिसाल दी थी इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मलऊन जिसे पूरे मदीने में किसी ने पनाह नहीं दी थी, किसने, अगर तुझे पनाह मिल सकती है तो सैयद साजिदीन के घर में। तीन दिन मेहमान रहा, तीसरे दिन जब जाने लगा तो इमाम वैसे अलविदा कह सकते थे, नहीं तौर तरीके मुताबिक लेके गए बाहर, शहर के बाहर जाकर उसे अलग वहां फिर रुक के कहता है कि सज्जाद शायद तूने मुझे पहचाना है। तो फरमाया, नहीं मैं अपने भाई अली अकबर के कातिल को भला भूल सकता हूं, फिर तूने मुझे कत्ल क्यों नहीं किया? ये किरदारे मासूम था कि तू मेरा मेहमान था, वहां तुम्हारे मेहमान थे, हमारे यहां मेहमानों को कत्ल करना हमारा शेरा नहीं। मुसलमानों के रसूल से कहते हैं कि अपनी बेटी फातिमा को हमारी बेटी की शादी में भेजो। मकसद ये नहीं था कि बीबी आएगी तो हमारी इज्जत पड़ेगी या हमारे यहाँ ये होगा या तबरक, नहीं कहा कि हमारे कीमती लिबास से हम बड़े मालदार समय रेशमी कपड़े जेवरात हमारी खवातीन जो पहने हुए हैं और रसूलल्लाह की बेटी के फटे पुराने कपड़े हैं, जब वो इस लिबास में आएगी तो हम लूटिंग करेंगे, मजाक करेंगे, तंज करेंगे। ये नियत थी। रसूल खुदा ने दावत कबूल कर ली, फातिमा बेटा फलां यहूदी सरदार की बेटी की शादी है, मैंने दावत कबूल कर ली, बेटी आपने जाना है। जी बाबा ठीक है, सोचा नहीं बल्ले बास योगियों के यहां खुदा ने जन्नत से लिबास दे दिया। फिर अल्लाह तेरी करीस जारी है दुश्मनों में, तू ही अपनी करीस की इज्जत रखे, खुदा ने जन्नत से जोड़े हुए थी। बीबी जेवर तर करके जन्नत के लिबास पहन गया, आज भी मदीना में उपस्थित मौजूद है जहां जिस घर में बीबी थी, वहां जब पहुंची करीस तो जुर्मट में और खवातीन में जब पहुंची, बीबी ने जब अपना ऊपर का नकाब जो है वो लिबास चादर हटाई तो उस जन्नती लिबास को देखकर सारी यहूदी औरतें मर गई, दुल्हन बेहोश हो गई। देखो राम बाबा ये क्या, अब फिर बातें शुरू हो गई कि मुसलमानों के रसूल की बेटी आई और उस वजह से नौज बिल्ला मैंने सारे कि ये हुआ और वो हुआ। तो बीबी ने दुआ की, अल्लाह तेरी कनीज के बारे में लोग क्या कह रहे हैं, तू ही अपनी कनीज की इज्जत रख ले। बीबी ने दुआ की, सारी औरतें गल्ला पढ़ते हुए मुसलमान होकर जिंदा हो गए, पूरा खानदान यहूदियों का मुसलमान हो गया। तो याद रखिए ये इज्जत और तकरीम के रिश्ते जो हैं लोगों को करीब करने का बायस बनते हैं। बदतमीजियां गलत रवैये लोग जो करीब होते हैं उनको भी दूर कर देते हैं। तालीमात मोहम्मद आली मोहम्मद तो ये अभी भी यही बात चल रही थी कि सैयद का केस इतना यानी मजबूत केस था, लेकिन एक बदबख्त अभी भी वो मान रहे थे जो था तो हमारे सुल्तानी में गलत एक गंदी जबान इस्तेमाल करके सैयद का केस भी हम कमजोर कर दिया। पहले अकेली सैयद का तस्करा पूरी दुनिया में हुआ, शायद इतना तस्करा 14 सदियों में ना हुआ होगा इतना इस अरसे में मखदूमा कायनात का सोशल मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, वैसे
जी, लेकिन एक बदबخت इस खबासत का नतीजा ये निकला कि किनके मुकाबले में खड़े होंगे। लेकिन लाखों में मदानी के ये फरमान है, बारे जमाने की सितम जरीफी, मेरा नाम अमीर शाम के नाम के साथ लिया था, कोई मासना है, कोई तुक है, कोई जोड़ है। इस किस्म के लोगों की गलतियां जो है जहां तक पहुंचा देती। तो मेरे भाई, इन मजालिस को भी सीखो, सुनो, पूछा करो ज़ाकरी बायज़ीद से, खुदा रहम ये बताओ। मैं कहता हूं कि इस वक्त भी कौम ने इन लोगों को ना पहचाना तो फिर कभी नहीं पहचान पाएगा। ये क्या है हमारे लिए, तबलीग दीन का जरिया है या नासूर बने हुए हैं? इस वक्त जिसने सख्तरीन दौर से गुजर रहे हैं, असातरीन दौर से, यानी हमें अब सुनना पड़ रहा है क्या करें। जो चीजें जमीर गवारा नहीं करता मजबूर सुननी पड़ रही है। तो मेरे भाइयों, हमारे मजालिस के माहौल को तब्दील होना चाहिए, मुतबाबाइसीन का मुहासबा होना चाहिए। ये जो अंदर धुन, मैं कहता हूं सारा घर उठा के दे दो, मुझे क्या पड़ी है, इसके हुसैन में तो पूरी कहना दे दो, फिर भी कुछ भी नहीं है जी। लेकिन देखो सिर्फ दे कहां रहे हो, उसका नतीजा कैसा आ रहा है, वो मजलिस कैसी मजलिस जिसमें किसी को कोई चीज मिले ना। इस मजलिस का तो मिजाज ये, और ये आपके सारे बेटे बैठे हैं, हमेशा यही कहा करते, फजाइल भी पढ़ो, मसाइल भी पढ़ो, हालांकि हाजरा से भी आगाह करो, मसाइल भी पढ़ो, फिकी मसाइल का फलसफा बताओ। कौन नहीं सुनता, सब सुनते हैं, कोई बयान करने वाला तो हो ना। मैं कहता हूं खाली वुजू का अगर तुम फलसफा सुन लो तो मैं कहता हूं इंसान का ईमान इतना पुख्ता हो जाए, खाली वुजू के आकाम और उसकी दुआओं पे कि ये पैगाम है अली मोहम्मद है। इसलिए जरा अपने मिजाज को तब्दील करो, जमाना काफी बदल चुका है, लमा मल्लमा तब्दील हो रहा है। दुश्मन मुसलसल इस वक्त, यानी पहली बार तो आपने देखा कि सब मुतजाद कुव्वतें इकट्ठी हो चुकी हमारे मुकाबले में, और जोर दिया जा रहा है इसको शिया सुन्नी मसला बनाया जाए। लेकिन कुछ लोग हैं जिसे अभी बुजुर्गवार आए, सैयद है, सुन्नत है, एमपीए भी रहे, अभी शहर है जी, लेकिन यही सोच गया कि यार इसको हम शिया मसला न बनने दें, हम साथ खड़े हों ताकि इनको बताए कि आलम इस्लाम का मसला है। इन चीजों को भी सोचा करो, ठंडे दिल से सोचा करो। आप सब माशाल्लाह, आज को ये नहीं कह सकता कि मेरे सामने हालात और वाकया बहुत सी, कितनी चीजें बर्दाश्त की हैं मासूमीन रहमतुल्लाह वस्सलाम ने सिर्फ दीन की खातिर। मैं एक वाक्य अर्ज किया करता हूं कि मौला अमीर लहसुन तलवार क्यों उठाई हुई, तो मैं एक वाक्य अर्ज करता हूं, मौला की खिदमत में दो औरतें झगड़ा लेकर आ गए, एक बच्चा था, दो दावेदार थे कि ये मेरा बेटा है, वो कहते थे मेरा बेटा है, वो कहते थे मेरा बेटा है, झगड़ा शुरू हो गया। मौला अली ने साहब ने समझाया कि जिसका है वो ले ले, जिसका नहीं दस्तबरदार हो जाए, कोई भी दस्तबरदार इंतजाम हो गई तो कम्बर से का तलवार ले। जब तलवार का सोना तो जो हकीकी माजी तड़प उठे, बोला तलवार क्यों मंगवा रहे हो, काट कर दो टुकड़े कर दी तो मैं दे दूंगा इसको, दे दी तो हकीकी माजी तड़प के कहती मौला इसी को दे, इसकी गोद में रहेगा तो जिंदा, दूर से देख लो कभी ना कभी तो वापस मुझे मिल ही जाएगा ना जी। मौलाना का तेरा बेटा है, यही कुछ मौला अली अलैहिस्सलाम के साथ था। अगर मौला अली अलैहिस्सलाम रसूलल्लाह के बाद तलवार उठा लेते तीन दो टुकड़े होता था, ये बात पक्की हो जानी थी कि बनी हाशिम सिर्फ इख्तदार के लिए लड़ रही है। खुद फरमाते हैं ऐसे बदतरीन हालात थे जैसे गले में कोई हड्डी फंस जाए, कोई चीज ना इंसान निगल सकता है ना उगल सकता है, ये कैफियत थी। लेकिन सब्र किया, इसलिए किया कि अगर दीन बाकी रहा तो कभी ना कभी तो वापस आ ही जाएगा ना, हक के खिलाफत कभी ना कभी तो मिल ही जाएगा ना। और यही हुआ कि जब आपको मजबूर करके तख्त खिलाफत में बिठाया गया तो सबसे पहला कलम यही था बिस्मिल्लाह के बाद कि अल्हम्दुलिल्लाह एहसान है कल राजा अलहक अला मकान है, कि अल्लाह तेरे एहसान पर शुक्र गुजार हूं कि हक आज अपनी जगह पे वापस आ गया, तेरे की जुमले में सब कुछ खोल के रख दिया। ये बसीरत थी अमीर अल मोमिनीन ने सुना की इज्जत अगला मिस्री ने खास घरों में मजालिस करो, पहल करो, जहां भी जाओ ये जिस वक्त हालात जा रहे आप, यानी मैं इससे बात वाजे करने की कोई जरूरत नहीं है कि आपके
जो वकील बने हुए हैं सारे वकीले विलायत अली और वकीले जहरा, वो वकील विलायत पता चल गया यहाँ से आप वो विलायत चले गए हैं, तो उस विलायत के वकील हैं आपके वल अली की विलायत के वकील हैं। दो तो भाग गए हैं, बाकी भी तैयार बैठे हैं, उनको भी दौड़ लग गया तो वही सारे वकील भाग गए। चीजों को समझो, असल दीन यही है, असल फजीलत यही है, ये मौजूदात है। कल ही मैंने अर्ज किया था, अगर आज पाकिस्तान के कौमी कवानीन में कैदियों के हुकूक मौजूद है इमाम अब्दुल्लाम के फरमान के मुताबिक, तो कामयाब कौन है? हमें सज्जाद है जी। ये मौजूदा नहीं है कि 14 सदियों के बाद भी इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की फिक्र भी है, वो अमली तौर पर पाकिस्तान में नाफिज है। चलो एक शोबे में सही, जब मैं नजरियाती कोर्सों के मेंबर था तो तय हुआ जजेस के हिसाब से अखलाक बनाओ। मैंने लाला से मौला दिल्ली सलाम का फरमान लिया, जजेस के बारे में था, काजियों के बारे में, काजी को ऐसा होना चाहिए उसकी तनख्वाहें ज्यादा होनी चाहिए, उसको सपोर्ट मिलना चाहिए, हुक्मरान उसकी सपोर्ट करें ताकि इस मुस्तकबी के अंदर माल से ताकि उसके दिल में लालच पैदा ना हो, गुस्से में ना करें फैसला। ये सारे जो अदाब जजेस के लिए थी आपने, मैंने वो पेश कर दी वहां पर। तो एक मेहरबान थे हमारे दूसरे मकतर फिक्र के, लड़ पड़े मेरे साथ, आप जब भी बात करते अली की बात करते तो और किसी की बात करते ही नहीं हो। तो चेयरमैन ने सोचा लड़ाई पड़ जाएगी, इसने कहा यार अली से बढ़कर कौन है? जब रसूलुल्लाह का फरमान है कि या अली अंता अक्सर उम्मत में बादी, यदि मेरे बाद सबसे बड़ा काजी तू है, जो सबसे बड़ा काजी है उससे बेहतर जजेस के लिए काजियों के साथ अखलाक कौन दे सकता जी? लिहाजा जो ये लाए उस बिल को हर पार में तुम्हारे पास एक दो भी है। तो याद रखिए चीजें, ये खजाने, ये कीमती मोती मोहम्मद अली मोहम्मद के हाथ में होती है। अफसोस हम इस जाविये नजर से देखते ही नहीं उसको। भाई मजलिस में ठीक है, सवाब तो है ही है, तो कोई शक नहीं। जब घर से चलते हैं तो फरिश्ते आपके साथ होते हैं, कदम कदम पे तुम्हें सवाब मिलता है, इसमें कोई शक नहीं है। जितनी देर यहां बैठते हो आदत होती से के साथ सुनते हो, हाँ फक में हिम्मत बनाएगा, चारों तरफ फरिश्ते घेर लेते हैं, जो इसको माफ कर दे, उसको माफ कर, इसको भी माफ कर, एक एक नाम मेरे खुदा से कहते हैं मेरे माफ कर दे। फिर से माफ कर, कब तक बैठे? तो बैठे बैठे कोई जल्दी नहीं है, अब ये सारे चले जाएंगे, फिर हम यहाँ का तबर्रक समेत फिर आ जाएंगे। तो जिस महफिल में फरिश्ते नाजिल होते वो कितनी पाकों पाकीज़ा, उधर तो हम कहते हैं इसमें बीबियां तशरीफ लाती हैं, तो अल्लाह उज़्मा अबुल कासिम कोई रहमतुल्लाह का फतवा है कि ये रिवायात मौजूद है और बईद नहीं है कि मुखद्दरात इस मन की हैं, इस मजलिस से आती है, क्योंकि हमारी आंखें ये जुर्म नहीं रखती और उनकी सलाहियत नहीं है कि मैं आयत को देख सके। लेकिन अब भी बंदे का नफा ऐसे हैं, खुदा ने खुद कहा है जब तक इस्तिगफार करने वाले मौजूद हैं या ऐ रसूल आप मौजूद हो उस वक्त तक इस उम्मत पे अज़ाब नाज़िल नहीं होगा। तो फिर हम अपनी महाफिल का आदाब को भी ये सोच के बैठे तो मद्दब होके बैठे कि बीबियां हैं, मासूम है, बोले तो जरा मद्दब होके बोले, बात करें तो जरा सोच समझ के बात करें कि वो शख्सियात मौजूद है वो हमारे अच्छे किरदार पे गवाह बने, हमारी गलतियों पे गवाह ना बन के जाए। तो जो है जी, तो अगर थोड़ी सोच चीजें में आ जाए तो हमारी मजालस का रुख ही बदल जाए, उछल कूद उधर उधर से उधर से उधर से। यानी अगर एक घंटे एक महीने से यकीन जाने तजिया कर लेना, सोशल मीडिया पे कितनी मजालिस पड़ी है जाके चेक कर लेना कि मेरे ख्याल 20 से 25 मिनट ज्यादा उसका खिताब नहीं होता, बाकी कोई बाबा सवाल कुछ खुद बाबा कुछ उनकी तरह से बाबा लो लो लिया। सोचो ठंडे दिल से सोचो, दुनिया में और ही मजालिस होती है, नजफ में वैसे नहीं होती, करबला में वैसे नहीं होती, ईरान में वैसे नहीं होती। सब बैठे कोशिश सुन रहे खतीब बयान, एक मिनट भी जाया होना कमाल है। जब मुसाहिब बोला सा समा मौतरा था, जब मुसाहिब गई है तो ये चीजें हैं सर। अगर हम इसमें थोड़ी सी तब्दीली ले आए, चीजों पर मुतवज्जे हों, तो ये दिन हमें ना देखना। अब उन गैर जिम्मेदार लोगों के रवैयों का नतीजा यह है कि आज अजा खाने खाली पड़े हैं, बानियां परेशान बैठे हैं, एडवांस लेके चले गए जनाब, और मामला जो है वो मजलिस पढ़ने वाला कोई ये हम लोगों ने मिल के बहुत सारा कि जरा इसको ठीक करो, सोचो समझो, बाबा सीरत हो यकीन वैसे हैं रहेंगे, जिक्र आले मोहम्मद है रहेगा,
जिक्र हुसैन है, क्यामत तक रहेगा, ना कोई उसे खत्म कर सके ना कर सकेगा। बदलते रहते हैं अंदाज कूफी शान, वो तो बदलते रहेंगे, लेकिन हुसैन कल भी जिंदाबाद था, आज भी क्यामत तक, यजीदियत कल भी मुर्दाबाद है, आज भी है, क्यामत तक मुर्दाबाद। तो इसलिए मेरे भाइयों, इन मजालिस को थोड़ा सा तब्दील करो। यकीनन इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की जिंदगी तमाम मासूमीन में से एक मुनफरिद जिंदगी है, जिन्हें शायद एक लम्हा के लिए भी सुकून और चैन नसीब नहीं हुआ। यानी इतने मुश्किल तरीन हालात का सामना शायद ही किसी दूसरे मासूम को करना पड़ा हो, लेकिन इन हालात में भी शरीयत की पासदारी, राहाम इस्लाम की तबलीग, तदरीस, तरवीज पर अमल करके दिखाया। कई चीजें नई इमाम ने, मजलिस सदा इमाम सज्जाद ने सफेद अदा बिछाई थी, पहले मजलिस सदा की कैफियत नहीं थी, एक नई चीज माशरे को दी कि अगर ये मजलिस बाकी है तो इस्लाम बाकी। मजलिस किसका नाम? नाम इमाम हुसैन के जिक्र का है, लेकिन जिक्र इमाम के सहारे अल्लाह का तस्करा भी हो रहा है, मोहम्मद मुस्तफा का भी हो रहा है, मासूमीन का भी हो रहा है, मुखदरात इस्वत का भी हो रहा है, मुसलमानों का भी हो रहा है, कुरान का भी हो रहा है। तो वो एक हुसैन जो वारिस अंबिया था, वो पूरी उम्मत का वारिस बन गया। और आज अगर उम्मत मोहम्मदिया इस्लाम का नाम लेती है, वाजाने कहती है, कलमे पढ़ती है, खुब ज़कात हज ज़कात करती है, तो इमाम सज्जाद की तबलीग और इमाम हुसैन की कुर्बानी उस तनाजु में यकीनन इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने भी अपने खुतबे में ये तारीफ करवाया था, फुज़िलना बिसाबिन, कि हमें सात चीजों से अल्लाह ने फजीलत अता फरमाई, उनमें से इल्म सबसे पहले, अल्लाह ने हमें इल्म अता फरमाया, वल हिल दूसरी सिफत, हमें अल्लाह ने इल्म बर्दाश्त दी। ये हमारा खासा है कि हम सख्त से सख्त तरीन अल्फाज भी बर्दाश्त कर रहे हैं। बहादुरी, हमारे जितना कोई बहादुर दुनिया में नहीं। बहादुरी ये नहीं है कि दुश्मन को काट दो, बहादुरी ये है कि अपनी ख्वाहिश नफ्स के खिलाफ फैसला लेना, जंगे खंदक आपके सामने है। आमिर इब्न अब्दुल ने जब गुस्ताखी की तो मौला ने छोड़ दिया उसको, पीछे ने कहा कि आली ये क्या कर दिया रसूलल्लाह ने, दुश्मन पे गलबा हासिल करने के बाद छोड़ दिया। तो खैर मौला ने फरमाया जो अली एक मरतबा गलबा हासिल कर लेता है उसको लिए दोबारा गलबा हासिल करना कोई मुश्किल नहीं होता। लेकिन क्यों छोड़ा अली ने उसको? अली से पूछो, अली तुमने अमर इब्न अब्द को गिराने के बाद, गलबा हासिल करने के बाद उसको छोड़ क्यों दिया? तो उसने अपना नजस दुआ बेदाह मुझ पर फेंका, मेरा जाती गुस्सा उसमें शामिल आ गया जी। अब मैंने सोचा अगर मैं जाती गुस्से में आके इसे कत्ल करता हूं तो अल्लाह की रजा के लिए नहीं होगा, मेरी ख्वाहिश के लिए, मैंने छोड़ दिया उसको ताकि मैं गुस्से को ठंडा कर लूं सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए। दुश्मन खुदा है इसलिए मैं उसको कत्ल कर रहा हूं, घर में मेरी रजा दुश्मन नहीं है, ताकि उसमें सिर्फ अल्लाह की रजा ही बाकी रहे। यह है बात, यह है शजाअत। दिमाग फरमाते हैं शजाअत में अल्लाह ने हमें अता फरमाई फसाहत व बलागत, जो गुफ्तगू बनी हाशिम कर लेते थे, इतना कोई भी अरब में नहीं था। बड़े से बड़े अरब अरब जो है वो अपनी फसाहत और बलागत में मशहूर थे, हर साल मेले पे एक से एक बड़ा कसीदा लिख के लाते थे। समाए मुअल्लकात के नाम से आज भी वो किताब मौजूद है जो हर साल मेले में मुख्तलिफ शोरा जमाने जाहिलियत में अशआर लिख के लाते थे। उस्ताद ने फसाहत और बलागत उनको देखते पढ़ते तो टॉप का कसीदा होता, उसको जो इवार्ड दिया जाता वही होता खाना काबा की दीवार पर उसको लटका दिया जाता कि सबसे टॉप का कसीदा ये है। बहुत बड़ा एजाज होता था उसके लिए जिसका वो कसीदा होता। तो सात कसीदे इस किस्म के मौजूद है आज भी किताबी सूरह सबा मुअल्लकात। दूसरों को अजब कहते थे, गूंगे हैं, जबान तो हमारी अरबों की अलग थी, लेकिन अल्लाह ने रसूलुल्लाह को जो मौजज़ा अता फरमाया उनकी इस फसाहत बलागत का, मेले में गए जाके खाना काबे की दीवार पे सूरह कौसर का आवेजा कर दिया, भागे भागे गए कि ये कौन है जिसने हमारी इजाजत के बगैर ये कहने के, सर ये तो पुरो है क्या? वो सारे
अगर ये चीज इकट्ठा होता जा रहा है, पर धनी ना तो इतना कल को संदेह रुपये का बंधा भी मैं शामिल नहीं था। एक लफ्ज के गौर फिक्र करते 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 जैसे जैसे गौर फिक्र कर रहे हैं, फसाद तो बलावत के चश्मे की याद रिया मतलब समंदर फूटते चले गए, बिलाकर मजबूर होकर नीचे एक जुमला लिख के चले जाते हैं, मा हाजा कलाम अल बशर, ये किसी इंसान के कलाम नहीं हो सकता, खाले के कलाम हो सकता है, इसके हुक्म में सब कसीदे उतार दो, किसी और में ये सलाहियत नहीं है कि सूरह कौसर का मुकाबला कर सके। सूरह कौसर कौन है? फसाहत बलागत, इमाम फरमाते हैं फसाहत बलागत की वजह से अल्लाह ने समय सब पे चुन लिया, शजाअत फसाहत इल्म इल्म है। तो ये सारी खूबियां इमाम ने बयान फरमाई दुश्मन के साथ, फिर खानदानी पस मंजर में इंशाल्लाह कल अर्ज करूंगा, वो चीजें बयान फरमाई कि मिन्ना नबी अल मुख्तार व मिन्ना जाफर अल तैयार व मिन्ना असदुल्लाह व असद अल रसूल व मिन्ना उन्हें ये बताया गया था कि नौस बिल्ला मिन ज़ाले, अली तो एक अरब का चोर है, नाकू है, नौस बिल्ला मिन ज़ाले, बनी हाशिम तो शहीद बनी है, लेकिन उस दुश्मनों के सामने रुक रुक के खुतबा दिया था इमाम सज्जाद। तो जैसे जैसे हकीकत आश्कार होती जा रही थी लोगों में कोहराम पहुंच गया है, हमें क्या बताया। अब पहले जब बोले हैं तो एकदम सन्नाटा छा गई, बात कह रहा हूं लहजे की बनी हाशिम फसाद बलागत के वाले से, तो कहती हैं कि ये कौन है नौजवान जिसके हाथों में हथकड़ियां हैं, पांव में बिढ़ियां हैं, गले में तौक है, सारी बीबियां कहती हैं कौन है ये सारे लोग पे। इसमें फिर भी जरूरत और हौसला है कि दुश्मन के सामने इस गरजदार इस लबो लहजे में खुतबा दे रहा है। कहती है यार ये लबो लहजा तो बनी हाशिम के नौजवानों का लगता है, कि बनी हाशिम का लबो लहजा पहचाना जा रहा, ये लबो लहजा तो आम नहीं है, तो अरब ने पहले लबो लहजे से पहचाना, ये कोई कैदी मामूली कैदी नहीं है, फिर इसका लबो लहजा बता रहा है, फिर जुरात और हौसला दुश्मन के सामने की छोटी बात नहीं है। खुदा ने खासा छोटी सी मसला बन लोग हिम्मत हार जाते खो बैठते, उम्र एक अति बेचार एक रहा जेल में, वो अभी तक उसको बोल ठिका रहे नहीं गारे में खाऊंगा, उसको आज मैंने कहा है उसको बाहर निकाल के ले आओ, कुछ मैं हौसला देता हूँ घबराओ नहीं। तो बात यह है कि ये शान है इमाम सज्जाद और इमाम की शान है, यानी मनसबे इमामत के तनाजुर में देखो कि अल्लाह का चुना हुआ जो है वो कितने से कितने बदतरीन हालात में भी अपने मिशन को नहीं छोड़ता, और वो सबसे बेहतर जानता है कि मैंने किस तरह जवाब देना। सीरत आईमा इस तनाजुर में भी पढ़ा करो देवी पहलू ऐसा निगरानी, यकीनन ये अय्याम असीरा ने करबला के अय्याम है। अमूमन हम ये कहते हैं कि तस्करा ही नहीं हुई करबला, कहती हूं मैं वहां से चले कूफा पहुंच, रास्ते में क्या कुछ हुआ कुछ नहीं, आज कूफा से चले हैं यकम सफर को जाके शाम में दाखिल हो रही है, कोई पता नहीं दरमियान में कुछ हुआ है दुनिया में गैरत नहीं हो गई थी, ये बेगैरत जो ये पूरा नक्शा लगा हुआ है वो पूरा कितने शहरों से होकर जा रहे थे, कई शहरों में बड़ा इस्तकबाल हुआ उनका, कई शहरों में पत्थर मार कर उनको भगाया, कई शहरों में लोगों ने जंगे की, ये नहीं है कि जनाब खामोशी सी चली गई और जनाब किसी को खबर तक नहीं और कुछ भी नहीं, ऐसी बात नहीं, बड़ी भी जंगी हुई। एक वाक्य बड़ा मशहूर है हलाक दुर्रा तो सदफ नाम की खास बच्ची थी नौजवान लड़की, उसका बाप मौला के बड़े महबूबों में से था, जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया तो वो रोता पीटता हुआ घर आया, उनकी कौम का सरदार था, बेटी ने पूछा क्यों रोती बेटी थी, उसका बाबा क्या हुआ,
ताकि खबर मिले कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहीद कब्र। तो उसने अपने घर में इमाम हसन अलैहिस्सलाम की कब्र की शबीह तैयार की, उस पर गिलाफ डाला, उस पर बैठ के इमाम हसन को रोया करता था। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत की खबर मिली, अमामा खोला हुआ, रोता हुआ गरीबान चार की हुई घर आया, बेटा खैर तो है, किसी तौहीन तो नहीं की? बेटी पूछी, बाबा किसी तौहीन तो नहीं की? कहा नहीं, मुझे खबर ये मिली है कि हुसैन इब्न अली शहीद कर दिए, उनके साथ मुमकिन नेजा पे सवार है। सिर्फ यही नहीं है बल्कि रसूल जादियां रसद बस्ता बेपना ऊंटों पर कैदी बन के आ रहे। उस वक्त उसकी बेटी कहती है, बाबा तू आराम से बैठ, मैं इंतकाम लूंगी, मैं अपने मौला के सर उनसे छीन के लाऊंगी, अपने घर में उनको दफन करके दुनिया में एजाज हासिल करूंगी। एक लड़की हो के घर से निकली, सर पे उसने अमामा बांध लिया, लिबास पहन लिया, घोड़े पे सवार हो गई, हालांकि नौजवान लड़कियों को बुलाया, कौन है जो मेरा साथ देगी? कई से लड़कियों के लेकर वो निकली वहां से तलवारें लेकर। जब वहां पहुंचे तो देखते कि बहुत बड़ा लश्कर है, घबरा के परेशान हो गए। वहां पता चला कि मौला अली अलैहिस्सलाम के असाबियों में उनमें से एक असाबी अबुल अस्वद अद-दौली जो है वो यहां ठहरे हुए। अबुल अस्वद अद-दौली वो शागिर्द था जिसको इल्मे नहव आपने सिखाया था, और ये कुरान पे जेर जबर लगी हुई है ये मौला अली के हुक्म से उस अबुल अस्वद अद-दौली ने लगाई थी, नुक्ते भी एराब भी, मगर ना ये बगैर नुक्त और बगैर एराब के कुरान था, ये मौला अली का असाबी था। इसके पीछे लश्कर के लश्कर छोड़ रखे थे, जहां भी मिले इसको कत्ल कर दो। तो ये बेचारा जान बचाता जंगलों में सहराओं में, तो ये बच्ची वहां गई कि जो अली का साबी कहलाता है। इस तरह अली के बेटों के कटे हुए सर के नेजा पे की बेटियां कैदी बन के आ गई। तुम्हारा साथ देगा? पहले चुप हो गया, देखता भी है, उसको हैरत दिला के तू मौला अली का साबी कहलाता है, कबीले का सरदार है, तेरे मुंह में जबान नहीं है? उस वक्त वो बोलता है, सैयदा करीमा मैं तो अपने आप को मुलामत कर रहा हूं, तू एक लड़की हो कि इतनी जुरत करके आ गई है, तो मर जाना ठीक। कहते नहीं, तू आगे चल, तू कमान कर, मेरे कबीले की लड़कियां भी तेरे साथ होंगी, हम भी साथ। बाकायदा जंग हुई, इसने इसी लड़की ने मौला अब्बास का साथ इस बदबख्त ने उठाया हुआ था, इसका चचा का बेटा था या रिश्तेदार, उसके पेट में नेजा मार के पास धरना करके मौला अब्बास का साथ ले लिया, मौला इमाम हुसैन का साथ ले लिया, बीवियों को आजाद करवा लिया, फिर हलब से फौजें गई और जाकर हमला हुआ जिसमें शहीद हुई, तुम्हारा वो सारा सिलसिला हुआ, बगैर ना इस किस्म के लोग सामने आए। तो लिहाजा ये नहीं है कि शोधाए करबला गए और किसी को खबर तक नहीं हुई और बिल्कुल इतनी बेहिस्सी छा गई, नहीं, कुछ लोग थे इस्तकबाल भी किए। हमास का वाकया मशहूर है, वहां खुशियां मनाई जा रही थी, जश्न का समा था, इंतजार वहां पहुंचा, कहा कि मैं भी मुसलमान हूँ, मुसलमानों को ये तो नहीं है कि यहाँ बहुत खुशियों का सारा नमाश। तो किसी ने बताया कि इस तरह करके हुसैन पे फतह हासिल हुई है, कैदी आ रहे हैं, बताओतें कैदी में ये है। जब उसे देखा तो लड़ पड़ा कि बगैर तो उसे हुसैन को ये, तो लिहाजा शुहदा के सरों की एक पूरी तारीख है। ये नहीं है कि शुहदा कोई मामूली शुहदा था, जिनके जसद अदहर से कई दिनों तक खुशबू आती रही, सहराए करबला जिनकी लाशों से मुअत्तर रहा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर अकबर से कितने मकाम थे रास्ते में, कल्ला में भी एक मकाम है जहां सबसे पहले मैंने एक फोटो बनाई थी उसकी, जाकर जब पहले दफा मैं गया तो वो तस्वीर लाखों की तादाद में छपी और दुनिया में बंदी कहां कहां गई, यानी बिल्कुल ऐसे मैं सोचता कि पत्थर का ताजा खून है। तो असल ग्रामी ये भी तारीख के पहलू में यह देखना चाहिए कि शोधा की तहरीक ने असर क्या छोड़ा। इसी का नतीजा निकला कि एक तपावीन की तारीख उठी, कब शरीफ नहीं हो सके, हम इन तौबा करें, इंतकाम लें। मुख्तार किसी से सामने आया कि इंतकाम लेना है, ये जो जंजीर जमीन कमा जनी करते हो ना, सबसे पहले बहरैन, जो बहरैन वो जगह थी जहां मौला अली अलैहिस्सलाम गवर्नर रहे थे,
यमन में भी कॉल अली इस्लाम कुरसुला ने गवर्नर बना के भेजा था, वहां भी विलायत अली आज भी मौजूद है, और बहरैन भी कॉल अली इस्लाम को गवर्नर बना के भेजा था, आज भी वहां पर तकरीबन 90% शिया है, हुक्मरान खालिफ है। तो बहरैन से एक काफिला जो है तलवारें लेकर करबला की तरफ पहुंचा, लेकिन पहुंचा 11 मुहर्रम को या 13 मुहर्रम को, बाकी करबला के बाद हुसैन शहीद हो चुके थे। फिर इन लोगों ने वहां पर शहदा की कब्रों पर खड़े होकर मातम भी किया, सरों की तलवारों का मातम भी किया, और हसरत का इजहार भी किया, काश के वक्त पहुंच जाते। तो इसलिए ग्रामी इस करबला के मुख्तलिफ पहलू हैं, इन पर भी तवज्जो दिया करो, उसके असरात क्या है, असबाब क्या है, नतीजा क्या निकला, फातेह कौन हुआ। आज फिर यजीदियत के बुखला जो है वो हमारे क्रिय करते हैं, लेकिन नहीं, जात ने हुसैन को भी इज्जत अजमता फरमाई, किसी और को नहीं। तो ये बातें मैंने, पता नहीं आपके मिजाज है या नहीं, भारत मैंने बातें कर दी है, हाँ जी आपके कानों तक पहुंचा दी है, घर जाके सोचना कि ये मजलिस होती है। सलावत पढ़ लीजिए बुला दवा से, सलावत तो बुला दवा से पढ़ लो, तो यकीन है नजीन अगर अभी हस्तियां जब पीर का नाम लिया जाए, ज़ैनब कुलसूम सज्जाद और ज़ैनब शाम आ जाती, एक एक मजलूम का मजलूमाना नक्शा सामने आ जाता। खुदा जाने ये चंद दिन कूफा में किस तरह नसीबों में गुजारे, कूफा के साथ ज़ैनब की यादें व्यवस्था थी, बाबा के जमाने में इस कूफा में खलीफत मुस्लिमीन की बेटी शहजादी बन के आई थी। वाकया यकीन आपके जहन में है कि जब मौला अली अलैहिस्सलाम अपनी बेटियों के लिए उदास हुए ना, तो अपने बेटे हसन को बुलाया, कहा कि जाओ जाके अपनी बहनों को लेके आओ, ताकि अपने बाबा के जमाने में कूफा को देख ले, और ये नसीहत फरमाई कि पर्दादार आराम दे महमल तैयार करना, रात के वक्त सफर करना, अब्बास तो घोड़ा दौड़ा तो कभी आगे चले जाना, कभी पीछे चले जाना, कोई भी तेज रफ्तार आ रहा हो उसे कहना ये रास्ता छोड़ दो, इस रास्ते पे अली बतूल की बेटियां जा रही, इस बात का ख्याल रखना जब मेरी बेटी ज़ैनब कहना थक गई हूं वहीं काफिला रोक देना, जब तक ज़ैनब ना कहे ना उस वक्त तक काफिला ना चलाना। सारे भाई गए इज्जत तकरीम के साथ बहनों को मंजिल ब मंजिल लेके चलते चलते, बाबा की वसीयत थी जब कूफा के बाहर पहुंचो ना काफिला रोक देना और मुझे इतला करना, इतला भेजी बाबा हम बहनों को लेके कूफा के बाहर पहुंच चुके हैं। मौला ने ऐलान करा दिया, ओ कूफा वालों आज कोई जन मर्द पहले नजर ना आए, आज अली की बेटियां पहली मरतबा अपने बाबा की हुकूमत देखने के लिए कूफा में दाखिल हो रही। बाजार सुनसान है, रात की तारीखी है, अली शहर के बाहर जाते जाके अपनी बेटी के ऊंट की महार पकड़ के आगे आगे चल रहे हैं। जो ही बाजार में दाखिल होते हैं तो ज़ैनब को बताना शुरू करते, बेटा इस बाजार का ये नाम है, बेटा चाचाओ का ये नाम है, बेटे दरबार को ये रास्ता जाता है, दरबार को ये रास्ता जाता है। ये सुन के बीबी रो के कहती है, बाबा मुझे ये बाजारों और दरबारों के रास्ते क्यों बता रहे हो, भला मैंने तो बाजार और दरबारों में आना। माला फरमाते बेटी मत देख, ऐसा नहीं रहता, हो सकता है तुम्हें बाजारों में आना पड़े, तो बड़े मान से कहती बाबा जिसके 18 भाई हो। निशान शौक से घर पहुंची बीवी, कूफे की खवातीन दरखास्तें लेकर आ गए कि मौला हम तेरी बेटी की ज़ियारत करना चाहती है। फरमाया नहीं, मेरी बेटियां लंबा सफर करके आई हैं, थकी हुई हैं, चंद दिन आराम करने दो। कुछ दिन गुजर गए आराम के लिए, फिर आए दरखास्तें लेकर, इजाजत मिली, लेकिन अली मौला फरमाते कूफा की औरतों एक एक करके जाना, इकट्ठे ना जाना, क्योंकि मेरी ज़ैनब ने कभी भीड़ नहीं देखी।
एक औरत आती बड़ी खुशी खुशी जा रही है, वापस आती तो रोते हुए, दूसरी कहीं खुश थी वापस भी रोते हुए, तीसरी जब रोते हुए वापस लौटी तो अली मौला कहती है गुफा की औरतों रुक जाओ, मुझे बात का जवाब दो, जब जाती हूँ तो खुश होती हूँ, जब वापस आती हूँ तो रोती क्यों हो? कहती मौला ना पूछो, अगर ना तुम भी रो पड़ोगे अब तो रोए। काफिर भी कहा जब जाती दिल में खुशी होती है तेरी बेटियों की ज़ियारत के लिए जा रही है, लेकिन जब ज़ैनब की खिदमत में पहुंचती है तो ज़ैनब एक मरतबा अपने सर से चादर हटा के कहती कूफा की औरतों मुझे जरा इस हालत में पहचान लो, हो सकता है मुझे फिर कभी कूफा में आना पड़े, हो सकता है मेरे सर पे चादर ना हो। ऐसा डर वक्त गुजरते देर नहीं लगी, हालात ने करवट बदली। ज़ैनब जब आई थी शहजादी बन के आई थी, जब कूफा से वापस गई थी तो सर पे बाबा की शहादत के बाद यतीमी का ताज लेके गई थी। अब दूसरी मरतबा जब आ रही है तो कोई भाई भी साथ नहीं, बाबा का साया भी सर पे मौजूद नहीं, सर पे चादर भी मौजूद नहीं, जिन भाइयों पे राज थम के सर नौकरी पर मौजूद थे, बेपला नोटों पर सवाल थी। मैंने परसों की अर्ज किया था कि ये वाक्य कूफा से भी मंसूब है और शाम से भी, कि जब काफला बाजार से गुजर रहा था ना तो एक खातून जो है वो उस काफले को देख के रुक जाती, कि एक सर जो है वो मुख्य देशा पे कुरान की तिलावत कर रहा है, जाके अपनी मालगिर को बताती है कि तू तो कहा करती थी मेरे करबला के मदीना के सरदार बहुत अच्छा कुरान पढ़ते हैं, ऐसा कुरान को नहीं पढ़ता, लेकिन मैंने आज एक ऐसा कारी कुरान देखा है जिसका धड़ खुदा जन ने कहा है सर को के रेजा में तिलावत कर रहा है। सुन के जल्दी से चादर सर पर लेके आ जाती है बाजार में। बहर जहां का भी वाक्य है सही शाम का या कूफे का, सर पर चादर लेके आ जाती है, देखती तरफ हजूम है, चंद कैदी है, चंद बच्चियां हैं, चंद बच्ची हैं, चंद खवातीन है, सर पे चादर नहीं है। बेशक मुझे आकर आजादी ने मना कर रखा था कैदियों का तमाशा ना देखना, लेकिन मैं तमाशा देखने नहीं आई, मैं ये देखने आई कि ये कुरान पढ़ने वाला कौन है। आवाज पे लबो लहजा पे तवज्जो करके कहती है लबो लहजा तो मेरे सरदार हुसैन जैसा है, मैं कहीं भूल तो नहीं रही, कहा किससे पूछू ये तमाम लोग हैं, कहा ये छोटा कैदियों का काफला इससे जाके पूछती हूं। आके दिन अबे ज़ैनब से पूछा कैदन औरत तुम लोग कौन हो कहां के हो? कहा कि हम मदीना तो रसूल के रहने वाले हैं। ये सुनना था तड़प गई, मदीना तो रसूल, मदीना में नफरत कहां, किस महल में रहने वाली है तुम? कहा महल्ला बनी हाशिम, और बेताब हुई और बेताब हुई, कहा मल्ला बनी हाशिम तो मैं इसका चप्पा चप्पा जानती हूँ, मल्ला बनी हाशिम में कहाँ रहती हो? कहा रोज़े रसूल का साया हमारे घर में पड़ता है। ये सुनकर राजा तड़प के कहती है, कहती है औरत जब तुझे कैद किया जा रहा था तू मेरे मौला आका हुसैन के पास क्यों नहीं गई? मेरा हुसैन बहुत करीब है, वो तेरी जमानत देता, किसी की चुराती की तरह हाथों में रस्सियां डालता। कभी भी उस वक्त वो मौजूद नहीं थे। उनका एक भाई कमरे बनी हाशिम अब्बास था, हर वक्त जो आपके पहलू के साथ खड़ा होता था उसके पास चली जाती, मेरा मौला अब्बास तेरी जमानत दे देते, वो भी मौजूद नहीं थे। मेरे हुसैन का एक हम शक्ल पैगंबर बेटा 18 साल अली अकबर जो हर वक्त अपने बाबा के साथ रहता था उसके पास चली जाती, कभी भी वो भी शायद मौजूद नहीं थे। किताबें पढ़ती गई पढ़ती गई, आखिर में कहती अगर कोई भी नहीं था तो मेरी मुर्शिद जाती के पास चली जाती, मेरे आका जाती ने कितने कैदी आजाद कराए थे। उस वक्त ज़ैनब पूछे तेरी मुर्शिद जाती का नाम क्या है? खबरदार कह दिया बाजार के नजिस माहौल में मैं अपनी आकाजादी का नाम लू, ये कहना था
जनाब ज़ैनब अपने चेहरे से परछा बाल लगाए, कहते उम्मे हबीबा मुझे पहचानो, मैं तेरी आका जादी ज़ैनब हूं जिससे तूने कुरान पढ़ा है। ये सुनना था सर पीट के कहती मौला आका जादी मौला हुसैन कहां गए, अब्बास कहां गए, अली अकबर कहां गए, सज्जाद कहां गए। ये सुनना था जब बीवी कहती वो लोग के नेजा पे जो कुरान पढ़ रहा है ना वो मेरा हुसैन है, और वो जो घोड़े की गर्दन में सर लटका हुआ है ना वो मेरा अब्बास है, वो अली अकबर है, वो कासिम है, और वो जो कमर झुकाए दोनों बाप बेटा एक रस्सी में कैद है ना मेरा सज्जाद और मेरा बाकिर है। अदादर दोनों बाप बेटा को एक ही रस्सी में कैद किया गया था। तुम सुनते रहते हो करबला से लेकर शाम तक सज्जाद ने रुकू की हालत में वक्त गुजारा, वजह ये थी कि बाकिर का कद छोटा था, सज्जाद का कद लंबा था। जब सज्जाद कमर सीधी करने लगते ना तो बाकिर के गले की रस्सी तक हो जाती, पांव उखड़ जाते, रो के कहते बाबा कमर झुका लो मेरा गला घुटा जा रहा है। और यही वजह दादर सज्जाद ने शाम तक रुकू की हालत में वक्त गुजार दिया। ये सुनना था तड़प के कहती है वाह हुसैना वाह सज्जादा।